हाय फ्रेंड मु केसीगिरी एवं आपण मानकु स्वागत करुछि माय जॉब रे रेलवे रिक्रुटमेंट सेल वेस्टर्न रेलवे तरफ अप्रेंटिस पई नियुक्ति अछि जोथरे टोटल नियुक्ति रछि 3612 टी तो यार जो आवेदन करिवे ओपनिंग डेट रही 28/5 पाखरु ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो सारी एवं यार लास्ट डेट रही 27 जून तो आपण पाखरे गोटे मास अछि एतरे आपण 10th पास करितला परे आवेदन करि परिबे एवं ता सहित जदि आईटी अच्छी विभिन्न ट्रेड्र जेकोसी ट्रेड्र आईटी थिले मधे आपण आवेदन करि परिबे एबे होची तार नोटिफिकेशन हमें चेक करिवा ता आगरु आपण माने जदि मो चैनल फर्स्ट टाइम देखुछिन वीडियो टी गोटे लाइक करंतु चैनल टी को सब्सक्राइब करंतु एवं तळे दिए जाइतबा बेल आइकन को दबांतु वीडियो टी को स्किप न करी शेष पर्यंत देखंतु भल लागितले लाइक शेयर निश्चित भाबरे करि दियंतु ए जो रिक्रुटमेंट टी रहिछि तार मु शॉर्टलिस्ट करके रखी आपको देखा और वीडियो लास्ट आपको देखी आपड़ी ऑनलाइन आवेदन करेंगे तार वेबसाइट और तार ऑफिशियल वेबसाइट तेरे थे टोटाल जो नियुक्ति रही 3612 टी जोटा कि रेलवे रिक्रुटमेंट सेल वेस्टर्न रेलवे मुंबई द्वारा पब्लिश कराई रिक्रुटमेंट अच्छी अप्रेंटिस वैकेंसी 3612 टी स्लॉट अच्छी अप्रेंटिस ट्रेनिंग तो ये एप्लिकेशन फी रही 100 टंका जो पेमेंट आपन गेटवे वा ऑनलाइन एप्लिकेशन ऑनलाइन माध्यम रे पेमेंट करेंगे एससी एसटी पीडब्ल्यूडी एवं वोमेन कैंडिडेट पाई कोनसी फी दबा को पड़ो ना तापर इम्पोर्टेंट डेट तो मुझे आपको प्रथम जन देती 28 मई रु आरंभ हो 27 जून यार लास्ट डेट गोटे मस आपण पाखे टाइम अच्छी बयस सीमा रही 27/6/2022 सुधा मिनिमम 15 वर्ष मैक्सिमम 24 वर्ष यदि आप 10th पास कर 15 वर्ष निहाती होइतिबो तापर भी जदि आपण आईटीआई करिसेंती किबा हायर एजुकेशन करिसेंती 24 वर्ष भीतर आपण आवेदन करि परिबे तो क्वालिफिकेशन देखि पारतबे देछि एठी मैट्रिकुलेशन 10+2 एग्जामिनेशन पास करथिबे 10th पास करिथिले चलिबो 50% मार्क थिबो एवं टेक्निकल क्वालिफिकेशन आईटीआई आपण एनसीबीटी वा एससीबीटी द्वारा जे कोनसी ट्रेड करिसेंती ताले आपण आवेदन करि परिबे तेबे जो वैकेंसी डिटेल्स रही ट्रेड वाइज ता हम जणे दूची फिटर अच्छी 941 टी वेल्डर अच्छी 378 टी कारपेंटर अच्छी 221 पेंटर ट्रेडर अच्छी 213 डीजल मैकेनिक 209 मैकेनिक मोटर व्हीकल 15 इलेक्ट्रीशियन 639 इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक 112 वायरमैन 14 टी रेफ्रिजरेटर एसी मैकेनिक 147 पाइप फिटर 186 प्लम्बर 126 ड्राफ्ट्समैन सिविल 88 पासा 252 स्टेनोग्राफर 8 टी मैकेनिक 24 टी टर्नर 37 टी तो ये समस्त ट्रेड रे आपण मन को पई नियुक्ति रही तेबे आपण आवेदन करिवे संपूर्ण डिटेल्स मु जणै दिली एबे आसंते आपण को मु देखाई दूची तारो ऑफिशियल वेबसाइट ए होची तार ऑफिशियल वेबसाइट www.rrc.wr.com यार लिंक मो वीडियो तले डिस्क्रिप्शन में देछि आपण विजिट करी चेक करि परिबे यार लिंक एवं नोटिफिकेशन रो लिंक एवं आपण जो ऑनलाइन आवेदन करिवे तार लिंक मध्ये मो वीडियो तले डिस्क्रिप्शन में देछि आपण संपूर्ण डिटेल्स पाइ जिवे तबे एथि जो फास्ट रे देखंतु अप्रेंटिस नोटिफिकेशन RRC WR 012022 एथि क्लिक कले आपण को जो रिक्रुटमेंट टी तार नोटिफिकेशन टी आपण पाइ जिवे तेबे ऑनलाइन अप्लाई कोठी करिवे ए होची तार ऑनलाइन अप्लाई फॉर्म रेलवे रिक्रुटमेंट सेल वेस्टर्न रेलवे तो यार लिंक मध्ये मु डिस्क्रिप्शन में देछि तेथे आपण कोन करिवे एठी लॉगिन रजिस्टर आईडी देछि पासवर्ड देछि जो माने एठी रजिस्टर करिसंती से माने एठी रजिस्टर आईडी पासवर्ड दे आवेदन करि परिबे लॉगिन करि परिबे जो माने नुवा भाबरे जो माने प्रथम रु अप्लाई करिया पई चाहंती तांको पई होची क्लिक हेयर टू रजिस्टर एटी क्लिक करेंगे एवं ऑनलाइन आवेदन करें तो फ्रेंड्स ये नियुक्ति जोटा कि वेस्टर्न रेलवे तरफ बहुमात्रा आपण मैंने आवेदन करेंगे जहाँकि मुझे सर्ट्रे आपको जनईदेली आशा करुँच वीडियो भल लगी तो लाइक शेयर निश्चित भाव में करदे।